हेलो माय डियर फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एसटी5 कैरियर में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम टॉप 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट इंडियन हिस्ट्री क्वेश्चन सीरीज का पार्ट 29 करेंगे। दोस्तों, अगर आप लोग इसके पहले का पार्ट नहीं देखे हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। दोस्तों, ये क्वेश्चन प्रीवियस एग्जाम में बार बार रिपीटेड हुए क्वेश्चन तथा आगे आने वाले एग्जाम में पूछे जाने का काफी संभावना। दोस्तों, ये एसएससी, रेलवे, एनटीपीसी, डीआरडीओ, ऑल स्टेट पुलिस, इंडियन नेवी, टेट, लेखपाल और वनडे स्टेट लेवल एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, हमारा वीडियो अगर आपको पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब और हमारे वीडियो को अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर करना ना भूलिएगा। दोस्तों, वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, हमें आशा है कि वीडियो आपके आने वाले एग्जाम में बहुत हेल्पफुल होगा। दोस्तों, आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1। ब्रिटिश काल में भारत में निम्नलिखित में से किस भू राजस्व व्यवस्था को नहीं अपनाया गया? ऑप्शन ए स्थायी बंदोबस्त, ऑप्शन बी महलवाड़ी व्यवस्था, ऑप्शन सी रैयतवाड़ी व्यवस्था, ऑप्शन डी दोहसाला व्यवस्था। दोस्तों, क्वेश्चन 1 का राइट आंसर है ऑप्शन डी दोहसाला व्यवस्था। दोस्तों, भारत में दोस्तों ब्रिटिश काल में दोस्तों दोहसाला व्यवस्था को जो दोस्तों भू राजस्व व्यवस्था को नहीं अपनाया गया दोस्तों, जबकि अस्थायी बंदोबस्त, महलवाड़ी व्यवस्था और रैयतवाड़ी व्यवस्था को दोस्तों अपनाया गया। दोस्तों, अस्थायी बंदोबस्त दोस्तों, अस्थायी बंदोबस्त को दोस्तों सर्वप्रथम दोस्तों 22 मार्च 1793 दोस्तों लॉर्ड कार्नवालिस द्वारा इसे अस्थायी बंदोबस्त को सर्वप्रथम लाया गया। दोस्तों, इसमें दोस्तों इस बंदोबस्त में दोस्तों 89% दोस्तों जो भी किसान उपज करते थे दोस्तों उसका 89% भाग दोस्तों कंपनी देना पड़ता था। शेष 11% दोस्तों भाग अपने पास रखते थे। दोस्तों, जबकि महलवाड़ी पर दोस्तों महलवाड़ी व्यवस्था दोस्तों, इस व्यवस्था में दोस्तों ये हाल्ट मैकेनिज्म द्वारा लाया गया था। दोस्तों, यह 1819 ईस्वी में लाया गया था। दोस्तों, तथा यह उपज का दोस्तों जितना भी किसान उपज करते थे उसका 80% भाग कंपनी देना पड़ता था। शेष 20% भाग केवल अपने पास रखते थे। जबकि दोस्तों रैयतवाड़ी व्यवस्था दोस्तों ये 1820 में लाया गया था। दोस्तों, जबकि इसे अधिकारी तौर पर बात करें लागू दोस्तों 1822 ईस्वी में किया गया। दोस्तों, ये थॉमस मुनरो दोस्तों रैयतवाड़ी व्यवस्था दोस्तों थॉमस मुनरो द्वारा लाया गया था। दोस्तों, तथा ये बात करें दोस्तों सर्वप्रथम मद्रास पर लागू किया था। दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2। भारत में प्रथम रेल लाइन निम्नलिखित में से किसने बिछवाई थी? ऑप्शन ए विलियम डडले, ऑप्शन बी जॉर्ज क्लॉक, ऑप्शन सी रोजर स्मिथ, ऑप्शन डी वारेन हेस्टिंग। दोस्तों, क्वेश्चन 2 का राइट आंसर ऑप्शन बी जॉर्ज क्लॉक। दोस्तों, जॉर्ज क्लॉक द्वारा दोस्तों भारत में सर्वप्रथम रेलवे लाइन चलाई गई। दोस्तों, जबकि भारत में रेल चलाने के सर्वप्रथम 1853 ईस्वी में दोस्तों लॉर्ड डलहौजी द्वारा दोस्तों उसमें गवर्नर जनरल दोस्तों लॉर्ड डलहौजी थे दोस्तों, तथा इन्हीं समय दोस्तों सर्वप्रथम मुंबई से ठाणे के बीच में रेल चली थी। दोस्तों, यह प्रथम जो रेल चली दोस्तों वह भाप इंजन की रेल थी। दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3। भारत में ब्रिटेन की ओर से संपत्ति का अपहरण ड्रेन ऑफ वेल्थ का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? ऑप्शन ए गोपाल कृष्ण गोखले, ऑप्शन बी सुरेंद्र नाथ बनर्जी, ऑप्शन सी दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन डी लाला लाजपत राय। दोस्तों, क्वेश्चन 3 का राइट आंसर ऑप्शन सी दादा भाई नौरोजी। दोस्तों, भारत ब्रिटेन की ओर से संपत्ति अपहरण के सिद्धांत दोस्तों दादा भाई नौरोजी द्वारा दिया गया। दोस्तों, सर्वप्रथम दोस्तों प्रति व्यक्ति आए सर्वप्रथम प्रति व्यक्ति आए दोस्तों ज्ञात करने से दोस्तों दादा भाई नौरोजी को ही जाता। दोस्तों, जब उसमें प्रति व्यक्ति आय ज्ञात दोस्तों प्रति व्यक्ति आय दोस्तों 20 रुपए थी। दोस्तों, प्रति व्यक्ति आय। दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4। भारत में ब्रिटिश भू राजस्व प्रणाली निम्नलिखित में से किसके अधिक लाभ प्राप्त किया? ऑप्शन ए बटाईदार, ऑप्शन बी किसान, ऑप्शन सी कृषि मजदूर, ऑप्शन डी जमींदार। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर ऑप्शन डी जमींदार। दोस्तों, भारत में दोस्तों ब्रिटिश भू राजस्व प्रणाली में दोस्तों जमींदार ने सबसे अधिक लाभ प्राप्त किए थे। दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5। भारत में सबसे पहला सूती वस्त्र मिल किस शहर में स्थापित किया गया था? ऑप्शन ए मुंबई, ऑप्शन बी कोयम्बटूर, ऑप्शन सी सूरत, ऑप्शन डी अहमदाबाद। दोस्तों, क्वेश्चन 5 का राइट आंसर है ऑप्शन ए मुंबई। दोस्तों, भारत का दोस्तों पहला सूती वस्त्र मिल दोस्तों मुंबई में स्थापित किया गया। दोस्तों, ये दोस्तों मुंबई में दोस्तों 1854 में स्थापित किया गया था। दोस्तों, जबकि सर्वप्रथम आधुनिक सूती मिल की बात करें दोस्तों सर्वप्रथम 1818 दोस्तों कोलकाता में दोस्तों सर्वप्रथम 1818 में स्थापित किया गया था सूती वस्त्र का आधुनिक कारखाना। दोस्तों असफल है दोस्तों, जबकि दोस्तों सफल की बात करें तो सर्वप्रथम कारखाना दोस्तों 1854 में मुंबई में स्थापित किया गया था, जो दोस्तों सफल रहा था। दोस्तों, और दोस्तों मुंबई को ही सूती वस्त्र की राजधानी कहा जाता है। दोस्तों, सूती वस्त्र उद्योगों की राजधानी दोस्तों मुंबई को कहा जाता है। दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन में 6। अंग्रेजों द्वारा बनाई गई भू राजस्व व्यवस्था की निम्न प्रणालियों में से कौन सी कृषकों के हितों में अधिक सुरक्षा प्रदान करती थी? ऑप्शन ए बंगाल प्रांत की अस्थायी भू व्यवस्था, ऑप्शन बी मद्रास प्रांत की रैयतवाड़ी भू व्यवस्था, ऑप्शन सी मध्यवर्ती प्रांत की जमींदारी भू व्यवस्था, ऑप्शन डी संयुक्त प्रांत की मालगुजारी भू व्यवस्था।
दोस्तों क्वेश्चन सिक्स करेक्ट आंसर ऑप्शन बी मद्रास प्रांत की रैयत वाड़ी व्यवस्था। दोस्तों अंग्रेजों द्वारा बनाई गई भू राजस्व व्यवस्था में दोस्तों मद्रास द्वारा प्राप्त मद्रास प्रांत की रैयतवाड़ी व्यवस्था दोस्तों किसको के हित में अधिक सुरक्षा प्रदान करती थी। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7, किसके द्वारा बंगाल और बिहार का अस्थायी बंदोबस्त या इसे दोस्तों स्तंभ मरारी व्यवस्था, दोस्तों स्तंभ मरारी व्यवस्था शुरू किया। ऑप्शन ए रॉबर्ट क्लाइव, ऑप्शन बी लॉर्ड विलेस्ली, ऑप्शन सी वारेन हेस्टिंग, ऑप्शन डी लॉर्ड कार्नवालिस। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 7 करेक्ट आंसर ऑप्शन डी वारेन हेस्टिंग। दोस्तों वारेन हेस्टिंग द्वारा दोस्तों सर्वप्रथम अस्थायी बंदोबस्त दोस्तों इसे स्तंभ मरारी व्यवस्था भी कहते थे। दोस्तों स्तंभ मरारी व्यवस्था दोस्तों इसे कहते थे। दोस्तों यह सर्वप्रथम वारेन हेस्टिंग द्वारा बंगाल में और बिहार में दोस्तों इसे लागू किया गया। दोस्तों ये सर्वप्रथम दोस्तों 22 मार्च 1793 ईस्वी में दोस्तों लाया गया था। दोस्तों इसमें दोस्तों अगर बात करें दोस्तों इसे परमानेंट सेटलमेंट भी कहा जाता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8, ब्रिटिश सरकार ने भारत में अस्थायी बंदोबस्त कब लागू किया। ऑप्शन ए 1753 में, ऑप्शन बी 1793 में, ऑप्शन सी 1762 में, ऑप्शन डी 1803 में। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 8 करेक्ट आंसर ऑप्शन बी 1793। दोस्तों भारत सरकार दोस्तों अस्थायी बंदोबस्त दोस्तों भारत में दोस्तों अस्थायी बंदोबस्त दोस्तों 1793 में लागू किया गया था। दोस्तों ये लॉर्ड कार्नवालिस द्वारा लागू किया गया था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9, रैयतवाड़ी व्यवस्था कब लागू की गई थी। ऑप्शन ए 1816 में, ऑप्शन बी 1818 में, ऑप्शन सी 1820 में, ऑप्शन डी 1822 में। दोस्तों क्वेश्चन 9 करेक्ट आंसर ऑप्शन सी 1820 में। दोस्तों रैयतवाड़ी व्यवस्था दोस्तों 1820 में लागू की गई थी। दोस्तों इस व्यवस्था में दोस्तों ये सर्वप्रथम दोस्तों मद्रास में लागू किया। दोस्तों तथा रैयतवाड़ी व्यवस्था की बात करें दोस्तों ये थॉमस मुनरो दोस्तों थॉमस मुनरो द्वारा सर्वप्रथम लगाया गया था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, पहली बार औपचारिक रूप से महलवाड़ी प्रथा कब लागू की गई थी। ऑप्शन ए 1793 में, ऑप्शन बी 1816 में, ऑप्शन सी 1820 में, ऑप्शन डी 1822 में। दोस्तों क्वेश्चन 10 करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी 1822 में। दोस्तों पहली बार दोस्तों औपचारिक रूप से दोस्तों महलवाड़ी प्रथा दोस्तों 1822 ईस्वी में लागू की गई थी। दोस्तों जबकि दोस्तों सर्वप्रथम लाने की बात करें दोस्तों सर्वप्रथम लाया गया दोस्तों 1819 में। दोस्तों जबकि औपचारिक रूप से लागू 1822 में किया। दोस्तों ये दोस्तों 1819 में हाल्ट मैकेंजी दोस्तों ये हाल्ट मैकेंजी द्वारा लाया गया था। दोस्तों इसमें दोस्तों जो किसान दोस्तों जिसका जितना परसेंट उपज करते थे दोस्तों उसका 80% भाग दोस्तों ये कंपनी को देना पड़ता था, 20% भाग ये अपने पास रखते थे। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11, अंग्रेजी शासन में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था। ऑप्शन ए असम, ऑप्शन बी दक्षिण भारत, ऑप्शन सी गुजरात, ऑप्शन डी बिहार। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11 करेक्ट आंसर ऑप्शन डी बिहार। दोस्तों अंग्रेजी शासन काल में दोस्तों अफीम क्षेत्र के उत्पादन के लिए दोस्तों बिहार राज्य प्रसिद्ध था। दोस्तों जबकि दोस्तों वर्तमान में दोस्तों विश्व में सबसे ज्यादा अफीम उत्पादन की बात करें दोस्तों ये अफगानिस्तान। दोस्तों अफगानिस्तान में विश्व में सबसे ज्यादा अफीम उत्पादन होता है। दोस्तों इसमें प्रेजेंट टाइम में बात करें दोस्तों सबसे ज्यादा अफीम उत्पादन दोस्तों मध्य प्रदेश दोस्तों मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा अफीम का उत्पादन किया जाता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, 18वीं सदी में बंगाल में वस्त्र उद्योग के पतन के लिए उत्तरदायी कारण था। ऑप्शन ए उत्पादन की गुणवत्ता में कमी, ऑप्शन बी ब्रिटेन में निर्यात करने वाले माल का उच्च टटकर, ऑप्शन सी कारीगर की अनुपलब्धता, ऑप्शन डी कच्चे माल की अनुपलब्धता। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 12 करेक्ट आंसर ऑप्शन बी ब्रिटेन में निर्यात करने वाले कच्चे माल पर उच्च टटकर। दोस्तों 18वीं सदी में बंगाल में जब वस्त्र उद्योग दोस्तों पतन को उत्तरदायी कारण था। दोस्तों जब ब्रिटेन में दोस्तों सूती वस्त्र निर्यात करने के लिए जाता था दोस्तों उसमें दोस्तों टटकर दोस्तों अधिक लगता था दोस्तों जिससे वह अधिक महंगा पड़ता था दोस्तों इसलिए वह उसका पतन का एक कारण बना। दोस्तों ये दोस्तों सर्वप्रथम दोस्तों बंगाल में सूती वस्त्र की बात करें दोस्तों सूती वस्त्र दोस्तों सर्वप्रथम बंगाल में दोस्तों ये दोस्तों 1818 में सर्वप्रथम लगाया गया था बंगाल के कोलकाता में दोस्तों जो असफल रहा था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13, नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन थे। ऑप्शन ए बंकिम चंद्र चटर्जी, ऑप्शन सी दीनबंधु, ऑप्शन सी रविन्द्रनाथ ठाकुर, ऑप्शन डी शरद चंद्र चटर्जी। दोस्तों क्वेश्चन 13 का राइट आंसर आप सभी लोग जानते होंगे, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी दीनबंधु मित्र। दोस्तों नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक दोस्तों नील दर्पण दीनबंधु मित्र द्वारा लिखी गई थी। दोस्तों इसमें दोस्तों नील की खेती करने वाले दोस्तों किसानों के मानवीय दशा को वर्णन किया गया था दोस्तों और इसमें दोस्तों उसमें दिखाया गया था कि इसमें अंग्रेजों द्वारा दोस्तों लागू किया गया था दोस्तों 3 कठिया। दोस्तों उसमें 3 कठिया पद्धति लागू थी। दोस्तों उसमें आपको नील की खेती करनी ही करनी थी। दोस्तों जो दोस्तों नील की खेती करते करते दोस्तों 2-4 साल में दोस्तों
खेत भी अनुपजाऊ हो जाते तथा ये ऊसर भी हो जाती थी। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14, अंग्रेजों द्वारा सर्वप्रथम कहवा बागान लगाए गए थे? ऑप्शन ए चिकमंगलुरु जनपद में, ऑप्शन बी नीलगिरी जनपद में, ऑप्शन सी कुर्ग जनपद में, ऑप्शन डी वायनाड जनपद में। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 14 करेक्ट आंसर ऑप्शन डी वायनाड जनपद में। दोस्तों अंग्रेजों द्वारा सर्वप्रथम कहवा बागान दोस्तों वायनाड जनपद में लगाए गए थे। दोस्तों वायनाड दोस्तों ये केरल, दोस्तों ये केरल का एक दोस्तों कर्नाटक का एक जनपद है दोस्तों। प्रेजेंट टाइम में दोस्तों कर्नाटक में दोस्तों सबसे ज्यादा दोस्तों कॉफी का उत्पादन किया दोस्तों। लगभग पूरे भारत में उत्पादन दोस्तों 54% दोस्तों कॉफी का उत्पादन दोस्तों कर्नाटक अकेले ही करता है। दोस्तों अंग्रेजों द्वारा दोस्तों सर्वप्रथम कहवा बागान दोस्तों वायनाड जनपद में ही लगाए गए थे। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, अंग्रेजी शासन के दौरान भारत में आर्थिक दोहन के विचार का प्रतिपादन किसने किया था? ऑप्शन ए दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन बी एम.एन. राय, ऑप्शन सी जयप्रकाश नारायण, ऑप्शन डी राम मनोहर लोहिया। दोस्तों क्वेश्चन 15 करेक्ट आंसर ऑप्शन है दादा भाई नौरोजी। दोस्तों अंग्रेजी शासन के दौरान दोस्तों आर्थिक दोहन के विचार दोस्तों सर्वप्रथम दादा भाई नौरोजी ने किया था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना किसके कार्यकाल में हुआ? ऑप्शन ए लॉर्ड डफरिन के, ऑप्शन बी लॉर्ड मेयो के, ऑप्शन सी लॉर्ड लिटन के, ऑप्शन डी लॉर्ड रिपन के। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर है ऑप्शन बी लॉर्ड मेयो के। दोस्तों अंग्रेजों के समय दोस्तों सर्वप्रथम जनगणना दोस्तों लॉर्ड मेयो के शासनकाल में हुआ था। दोस्तों ये दोस्तों 1872 में दोस्तों लॉर्ड मेयो द्वारा सर्वप्रथम 1872 में भारत में जनगणना कराया गया था दोस्तों। जबकि दोस्तों नियमित रूप से जनगणना कराने से दोस्तों लॉर्ड रिपन किया था। दोस्तों इन्होंने 1888 दोस्तों 1881 ईस्वी से दोस्तों नियमित रूप से जनगणना कराना स्टार्ट किया। दोस्तों ये प्रत्येक दोस्तों भारत में जनगणना दोस्तों प्रत्येक 10 वर्ष पर किया जाता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16, सर थॉमस मुनरो किस भू राजस्व बंदोबस्त से संबंधित है? ऑप्शन ए महलवाड़ी बंदोबस्त, ऑप्शन बी इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन सी अस्थायी बंदोबस्त, ऑप्शन डी रैयतवाड़ी बंदोबस्त। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर है ऑप्शन डी रैयतवाड़ी बंदोबस्त। दोस्तों सर थॉमस मुनरो दोस्तों रैयतवाड़ी बंदोबस्त से संबंधित है। दोस्तों ये दोस्तों रैयतवाड़ी बंदोबस्त 1820 ईस्वी में लाए थे। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, दोस्तों तथा सबसे अधिक ये दोस्तों सफल रैयतवाड़ी बंदोबस्त ही था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17, भारत में प्रथम रेल लाइन का निर्माण 1853 में किन नगरों के बीच में हुआ था? ऑप्शन ए हावड़ा और श्रीरामपुर, ऑप्शन बी मद्रास और गुंटूर, ऑप्शन सी मुंबई और थाने, ऑप्शन डी दिल्ली और आगरा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर है ऑप्शन सी बम्बई और थाने। दोस्तों सर्वप्रथम रेलवे लाइन दोस्तों 1853 में दोस्तों लॉर्ड डलहौजी दोस्तों मुंबई और थाने के बीच में दोस्तों चलाई गई थी। दोस्तों ये एक भाप रेल इंजन थी। दोस्तों इसके बीच की दूरी की बात करते दोस्तों इसके बीच की दूरी दोस्तों 34 किलोमीटर थी। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, अस्थायी बंदोबस्त के तहत जमींदार को पूरा लगान या भू राजस्व का कितना % भाग राज्य को देना तय किया गया था? ऑप्शन ए 89%, ऑप्शन बी 11%, ऑप्शन सी 66%, ऑप्शन डी 33%। दोस्तों जैसा कि हम बताया आपको ऊपर दोस्तों क्वेश्चन नंबर 1 में दोस्तों अस्थायी बंदोबस्त को दोस्तों जमींदार को पूरा लगान के लिए दोस्तों 89% दोस्तों 89% भाग दोस्तों भू राजस्व का दोस्तों कंपनी को देना था। दोस्तों 11% दोस्तों भाग किसान जो उत्पादित करते थे वो अपने पास रखते थे। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, रैयतवाड़ी व्यवस्था जिन क्षेत्रों में लागू की गई थी उसमें शामिल थे? ऑप्शन ए मद्रास प्रेसिडेंसी, दूसरा मुंबई प्रेसिडेंसी, तीसरा पूर्वी बंगाल, चौथा असम, पांचवा कुर्ग। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 9 का राइट आंसर है 19 का ऑप्शन डी 1 2 3 4 5। दोस्तों इसके द्वारा दोस्तों सर्वप्रथम लागू किया गया था। दोस्तों मद्रास प्रेसिडेंसी, बम्बई प्रेसिडेंसी और पूर्वी बंगाल, असम, कुर्ग दोस्तों ये सभी में दोस्तों रैयतवाड़ी व्यवस्था को लागू किया गया। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, उत्तरी भारत में दोस्तों भूमि कर व्यवस्था का प्रवर्तक किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए मार्टिन वर्ड, ऑप्शन बी थॉमस मुनरो, ऑप्शन सी कैप्टन रीड, ऑप्शन डी चार्ल्स ग्रांट। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर है ऑप्शन ए मार्टिन वर्ड। दोस्तों मार्टिन वर्ड को दोस्तों उत्तरी भारत में दोस्तों भूमि कर व्यवस्था का प्रवर्तक माना जाता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, समस्त अंग्रेजी भारत में सर्वाधिक भूमि पर 51% भूमि पर अपनाई गई भू राजस्व व्यवस्था थी? ऑप्शन अस्थायी बंदोबस्त, ऑप्शन बी रैयतवाड़ी व्यवस्था, ऑप्शन सी इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन डी महलवाड़ी व्यवस्था। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 21 का राइट आंसर ऑप्शन बी रैयतवाड़ी व्यवस्था। दोस्तों समस्त दोस्तों अंग्रेजी भारत में दोस्तों भूमि पर 51% भूमि में दोस्तों रैयतवाड़ी व्यवस्था अपनाई गई। दोस्तों रैयतवाड़ी व्यवस्था दोस्तों थॉमस मुनरो द्वारा दोस्तों 1820 में लाई गई थी। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22,
भारत में भारतीयों द्वारा 1881 में स्थापित हुआ तथा उनके प्रबंध में चलने वाली सीमित देयता का प्रथम बैंक था। ऑप्शन ए हिंदुस्तान कमर्शियल बैंक, ऑप्शन बी पंजाब नेशनल बैंक, ऑप्शन सी अवध कमर्शियल बैंक, ऑप्शन डी पंजाब एंड सिंध बैंक। दोस्तों क्वेश्चन 22 करेक्ट आंसर ऑप्शन सी अवध कमर्शियल बैंक। दोस्तों भारत में दोस्तों भारतीयों द्वारा 1881 में दोस्तों स्थापित किया गया दोस्तों अवध कमर्शियल बैंक। दोस्तों उनके दोस्तों प्रणाली सीमित देता दोस्तों प्रथम बैंक दोस्तों अवध कमर्शियल बैंक दोस्तों भारतीयों द्वारा 1881 में स्थापित हुआ दोस्तों प्रथम बैंक था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23, अंग्रेजी द्वारा रैयतवाड़ी बंदोबस्त लागू किया गया था। ऑप्शन ए बंगाल प्रेसिडेंसी, ऑप्शन बी बम्बई प्रेसिडेंसी, ऑप्शन सी मद्रास प्रेसिडेंसी एवं बम्बई प्रेसिडेंसी, ऑप्शन डी मद्रास प्रेसिडेंसी। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 23 करेक्ट आंसर ऑप्शन सी मद्रास प्रेसिडेंसी एवं बम्बई प्रेसिडेंसी। दोस्तों अंग्रेज द्वारा रैयतवाड़ी व्यवस्था दोस्तों बंदोबस्त मद्रास प्रेसिडेंसी और बम्बई प्रेसिडेंसी में लागू किया गया था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, निम्नलिखित में से किसने भारत में अंग्रेजी उपनिवेशों के नियंत्रण की आलोचना एवं अन ब्रिटिश पदलावली का उपयोग किया था। ऑप्शन ए आनंद मोहन बोस, ऑप्शन बी दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन सी बदरुद्दीन तैयब जी, ऑप्शन डी फिरोज शाह मेहता। दोस्तों क्वेश्चन 24 करेक्ट आंसर ऑप्शन बी दादा भाई नौरोजी। दोस्तों दादा भाई नौरोजी ने दोस्तों भारत में दोस्तों अंग्रेजी उपनिवेश के नियंत्रण की आलोचना दोस्तों अन ब्रिटिश पदावली का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25, भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल के समय बिछाई गई थी। ऑप्शन ए लॉर्ड डलहौजी, ऑप्शन बी लॉर्ड कर्जन, ऑप्शन सी लॉर्ड वेलेस्ली, ऑप्शन डी लॉर्ड लिटन। दोस्तों क्वेश्चन 25 करेक्ट आंसर ऑप्शन ए लॉर्ड डलहौजी। दोस्तों लॉर्ड डलहौजी शासनकाल में दोस्तों सर्वप्रथम रेलवे लाइन बिछाई गई। दोस्तों ये 1853 में बिछाई गई थी। दोस्तों ये दोस्तों सर्वप्रथम जो रेलवे की बात करें दोस्तों ये मुंबई से थाने के बीच में चली गई थी। इसके बीच की दूरी 34 किलोमीटर थी। दोस्तों सर्वप्रथम रेलवे इंजन का नाम पूछे दोस्तों रेलवे इंजन नाम ब्लैक भाप इंजन था। दोस्तों उसका नाम था ब्लैक ब्यूटी। दोस्तों प्रथम भाप इंजन का नाम दोस्तों ब्लैक ब्यूटी था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत में ब्रिटिश उपनिवेश शासन का परिणाम नहीं था। ऑप्शन ए भारतीय कृषि का विनाश, ऑप्शन बी भारतीय व्यापार का विनाश, ऑप्शन सी भारतीय उद्योगों का विनाश, ऑप्शन डी भारतीय सामंतवाद का विनाश। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 26 का राइट आंसर ऑप्शन डी भारतीय सामंतवाद का विनाश। दोस्तों भारतीय सामंतवाद का विनाश दोस्तों भारत में ब्रिटिश उपनिवेशिक शासन का परिणाम नहीं था। आई होप दोस्तों मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल सब्सक्राइब और हमारे वीडियो को अपने स्टूडेंट के ग्रुप में शेयर करना ना भूलिएगा। दोस्तों इस वीडियो में जो भी कमेंट रह गई हो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना फीडबैक समझ दीजिएगा दोस्तों। और हमारे इसी यूट्यूब चैनल दोस्तों सभी विषयों टॉपिक वाइज पढ़ाया जा रहा है। दोस्तों उन सभी वीडियो को आप नहीं देखे हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं दोस्तों। तथा दिए हुए दोस्तों वीडियो पर क्लिक करके आप उन वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो दोस्तों अंत तक देखने के लिए तहे दिल से बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। थैंक यू सो मच।